अस्सलाम वालेकुम की हाल चाल मेरे सारे भरावां सज्जना दा। अज दी वीडियो बड़ी अहम है उन्हां भरावां वास्ते जेड़े कहंदे ने साडे जानवर बार बार साड़ू करते ने। गल दसां की है चीज़ है, कई जानवर ऐसे हुंदे ने जेड़े दो टाइम चवाई नूं नहीं मनदे। लंघ जाओ रानी लंघ जा, कुछ नहीं कहंदे तेनूं। एक एक चीज़ इस तरह समझाना भी तुहाडी समझ च आ जावे। 80% चा साड़ू है ना जेड़ा, असी अगर मिठे सोडे का इस्तेमाल शुरू कर दईए ना तो खत्म हो जाता है। इस तरह 80% साड़ू मैं ये भी गल कह सकना तुहानूं, अगर 3 टाइम की चवाई कर दईए ना तो फिर भी हट जाता है। 80% साड़ू अगर असी अच्छी खुराक पाइए ना तो फिर भी हट जाता है। 80% साड़ू अगर जानवर के नीचे बैठने वाली जगह अच्छी है ना तो फिर भी हट जाता है। गल भी एक चीज़ तुहानूं कह देवां तुसीं उहदे ते अमल करो तो साड़ू फिर पवे, तो फिर हर गल तुहानूं मैं एक एक करके समझाइए। अगर जानवर को दुध ज्यादा है तो नीचे वाली जगह पक्की है ना तो हवाना लैके जो जानवर उहदे उत्ते बहेगा ना तो उस टाइम इन्फैक्शन फैलेगी चड्डे के अंदर। अगर असी 2 टाइम की चवाई करते पे तो जानवर को 2 टाइम की चवाई तो दुध ज्यादा है हवाने की कैपेसिटी तो उस टाइम भी बैक्टीरिया पैदा हो जाएगा तो साड़ू की अलामत बन जाएगी। अगर असी खुराक जी है वो नक्स पाते पे हाँ तो जानवर फिर भी साड़ू मार जाएगा। तो मेरा वीर कोशिश करा करो जो जानवर रखे ना तो यह साड़ियाँ गल्लां तो सारा कुछ सीख लवो। जानवर की रिक्वायरमेंट जी है ना वो हर एक चीज़ में समझिया करो। अच्छा जानवर पूरा माहौल मंगता है। सब तो पहली गल मैं बार बार फार्मर में क्यों कहना भी अच्छा जानवर माहौल पहले मंगता है। दूसरे नंबर पर असी खुराक, तीजे नंबर पर अच्छी ब्रीड, तो फिर ये जिहड़ियां चीज़ां मैं तुहानूं दसियां ने इन्हां दे गौर करो। नीचे बैठने वाली जगह नरम होनी चाहिए है, खुराक अच्छी जी है बहुत जरूरी है। जानवर 2 टाइम की चवाई तो दुध ज्यादा तो टाइम 3 टाइम की चवाई करो। हाँ अगर साड़ू पै जाता है खुदा ना खास्ता कोई वड्डी गल नहीं हैगी, बीमारी एक वो कहे भी मैं बहुत बड़ा सियाणा तो मेरे जानवर में साड़ू साड़ू हो सकता है, बैक्टीरिया पैदा हो जाता है। उनके लिए सानू सब तो पहले चीज़ ये है भी उन्हें लापरवाही नहीं करनी चाहिए। एक टाइम की चवाई तुहानूं साड़ू का पता चल गया तो दूसरे टाइम की चवाई तक उस बीमारी का इलाज हो जाना चाहिए। अगर असी वेट करांगे तो बैक्टीरिया डबल ट्रिपल मकदार च होएगा तो वो मजीद साढ़े लिए परेशानी बनेगी। तो साड़ू खत्म करने लिए जो साढ़े देश की टोटके ने ना वो बड़े अहम ने जेडे असी लापरवाही करते हैं। लसन की खीर है, ताज़ा जानवर जो कोशिश करो 4-5 दफ़ा लाजमी दो, 4-5 दिन लगातार दो। किन्नी मिकदार च देनी है यार ये कोई गल्लां पुछण वालियां नहीं दियां। ये साडे अपने जाती टोटके ने देसी, साडे पुराने बाबियां दे। और यकीन करो बड़ा असर इन्हां चीज़ां दे विच। एवें असी लोग है मेडिसन वाले पासे भज गए हुए हैं। लसन की खीर 4-5 दिन दे दो कोई खतरा नहीं, कोई परेशानी वाली गल नहीं हैगी। जानवर नूं फायदा ही फायदा, दुध भी वधदा, जानवर की सेहत भी वधदी। जे जानवर तुहाडा सोज कर गया चड्डे के अंदर 2-4 महीने का सोया होया है, फौरन चचरी लाल मिर्च लवो जिहड़ी घरे असीं आंडियां च इस्तेमाल करने हैं। थोड़ी जी मोटा टाइप जिहड़ी दुकानां तो मिल जाती। वड्डा जानवर है कम से कम 200 ग्राम, उनके अंदर अपना 200 ग्राम सरसों ऑयल मिक्स करके पिन्नियां बना के दो, नाल कोई अद्धा किलो तेल जानवर नूं पिला दो तां कि वो चचरी मिर्च दित्ती होई दा साड़ जिहड़ा अंदर खत्म होवे, अंदरों हवाने दे अंदरों सोजिश खत्म, बैक्टीरिया खत्म। फिर उस तो बाद तुसीं इंजैक्शन वगैरह ला सकते हो जेडे अपना साड़ू वाले ने। हज़ारां कंपनियां हज़ारां टीके, कोई लाजमी नहीं भी एक ही असीं मोहर ही लाती भी फलाना ही लाना है, नहीं। जेड़ा भी इस चीज़ ते बनिया होया है साड़ू के टीके बने ने लाओ, पर ये असर कदों करनगे जदों तुसीं फौरन इस चीज़ नूं बीमारी नूं पकड़ोगे। पहले जेड़ा तुहानूं देसी नुस्खा दस्सिया पहले फौरन साडे कोले मौजूद हुंदा है, ये दिओ उस तो बाद तुसीं टीके ला लो। और टीके भी कम से कम 2-3 दिन लगातार 24 घंटे दी वक्फे ते लाओ। तो जी चीज़ तुहानूं लसन की खीर है 4-5 दिन दो, चचरी मिर्च जी तुसीं एक टाइम ही दे दो, इहदा साड़ ज़्यादा होंदा, बाकी इंजैक्शन नाल इस्तेमाल करो तो यह साड़ू फौरन कवर हो जाता है। ये जानवर ने जोड़े बड़े भोले भाले ने, यकीन करो, और ये बड़े मुश्किल बनते हैं। एडी आसानी नाल जानवर जो इस टाइम ना तो खरीदा जाता है तो ना ये बच्चे तो लैके इहदी एंड तक परवरिश की जाती है। इन्हां दे नाल पूरा प्यार करो,
ਇਹ ਮੁਨਾਫਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਹੀ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸੀਆਂ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ। ਸਦਾ ਖੁਸ਼ ਰਹੋ, ਆਬਾਦ ਰਹੋ। ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਅਕਾਊਂਟ ਨਵੇਂ ਨੇ ਫੋਲੋ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਛੋਟਾ ਫਾਰਮਰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਜਾਈਏ।